तो अभी मैं बात कर ही रहा था क्रैकलिंग नॉइज़ की। अब देखो धीरे धीरे आने लग गई है, सामने की तरफ से कुछ क्रैकलिंग टाइप की नॉइज़ आ रही है। इतनी सारी चीजें अभी तो नहीं दो। अच्छा, लूडो में कौन जीता है ये तो बता दो। कब? लूडो में कौन जीतता है? यार मैं जीतती हूँ। झूठ मत बोलो, देखो सच सच बता। यार सच्ची सच्ची देखो, ये तो मैक्सिमम अगर हम 5 बार खेलते हैं तो 3 बार मैं जीतती हूँ, 2 बार आप जीत लेते हो, वो भी बिल्कुल ऐसे रोके। पता लग गया ना। ब्लॉक कर रहे हो ना? मुझे ऑन करने की आवाज आ गई। बीवी से बात कर रहा हूँ, मुझे लगा उसको पता नहीं लगेगा ब्लॉक कर रहा हूँ। तो मैं असलियत निकलवाना चाह रहा था, देख ले उसे पता था इसलिए झूठ बोल दिया उसने। बिल्कुल नहीं, कुछ भी नहीं। बीवी है नहीं, अपने मायके गई हुई है। आ रही हूँ परसों। परसों आ रही है, जल्दी आ जाओ। हाँ, परसों। अच्छा, सच सच बताओ ना कौन जीतता है। यार सच्ची सच्ची बता रही हूँ, बिल्कुल 5 में से 4 बार मैं जीतती हूँ एकदम। कुछ जाके भी। चारों गोटी अंदर, एक बार रो धो के जीत जाती हूँ। चलो वीडियो के लिए आप कुछ भी कोई भी झूठ बोल ले, क्या कर सकते हैं इसमें। सच्ची यार, यार सबको पता है आप कैसे हारे थे यार। अब तो प्रूफ भी है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। प्रूफ वो भी तो आपको है। पता लग गया ब्लॉग है, नहीं तो कहती यार मेरे को जीतने दिया करो ना, नहीं नहीं नहीं, मैं इतनी बार हारती हूँ। अभी ब्लॉग ना कर रहा होता तो आप यही बोल रहे होते। वहां पर नहीं। देखो ये कोई यकीन नहीं करेगा, बस सबने मैं देखा करूंगा। सबने देखा है कि कौन हारता। ऑन कर लिया। अभी मैंने बंद किया तो आ गई लाइन पे, कह रही है हाँ हाफ हाफ जीतते हैं। वो भी अभी झूठ बोला, पूरा नहीं बोला। कुछ भी मतलब, मैंने कहा था कि एक बार आप जीतते हो, 4 बार मैं जीतती हूँ, ये नहीं, बात उल्टा बोला था तो ये। मैंने नहीं। देखो अभी मैं बंद करूंगा ना, फिर एकदम लाइन पे आ जाएगी। सो व्हाट्सअप गाइज, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। और अभी मैं देविका से बात कर रहा था फ़ोन पे, एक्चुअली वो अपने घर गई हुई है एंड परसों आ जाएगी। अभी 3-4 दिन के लिए गई थी, भैया दूज था तो इसीलिए राखी पे जा नहीं पाई थी, इधर ही थी। तो उसने सोचा था भैया दूज पे चली जाती हूँ, तो अब 2 दिन बाद आ जाएगी। और ये जो आप मेरे हाथ में टेप्स बंधे हुए देख रहे हो, एक्चुअली ये मैग्नेट्स लगी हुई हैं छोटी छोटी। मेरे को जो आजकल मेरा सर्वाइकल का जो नेक में पेन रहता है और हेडेक हो जाता है उस वजह से, तो इधर एक डॉक्टर है बहुत अच्छे एक्यूप्रेशर के, तो वही एक्यूप्रेशर वाला ट्रीटमेंट मैं करा रहा हूँ आजकल कभी कभी जब मेरे को ज़रूरत पड़ती है, एंड बहुत इफेक्टिव है ऑनेस्टली स्पीकिंग। तो ऐसी बस ये छोटी छोटी मैग्नेट्स होती हैं एंड वो पॉइंट्स मार्क कर देते हैं उस पर, एंड ये टेप से लगा देते हैं। बस ओवरनाइट लगा के रखनी होती है एंड सुबह उठने के बाद आप निकाल सकते हो। दैट्स इट। इसलिए मैं डिनर करने के बाद जनरली चला जाता हूँ डॉक्टर के पास एंड वो पॉइंट्स मार्क करके मैग्नेट लगा देते हैं एंड फिर सुबह निकाल देता हूँ। तो बहुत इजी एंड इफेक्टिव ट्रीटमेंट है, कोई मेडिसिन वगैरह कुछ नहीं है। एंड बाकी लास्ट ब्लॉग तो आपने मेरा देख ही लिया होगा, आई होप आपको अच्छा लगा हो। और आज देविका भी नहीं है तो मैं ऐसे टाइम पास कर रहा हूँ, ब्लॉग्स वगैरह देख रहा था यूट्यूब पे ही। ऐसे ही मैं देखता रहता हूँ, थोड़े बहुत लोगों को फॉलो करता हूँ तो उनके ब्लॉग्स जनरली देख लेता हूँ फ्री टाइम में। एंड उससे पहले जस्ट मैं अभी मेल्स भेज के ही चुका था, जो तो फेयर से जो हम लोग अभी लौटे थे उस वजह से ये लैपटॉप इधर पड़ा हुआ है। अभी मेल्स वगैरह भेज रहा था जो भी क्लाइंट्स की क्वेरीज वगैरह होती हैं, बिकॉज जो फेयर की सारी क्वेरीज होती हैं वो जल्दी से जल्दी फेयर के बाद हमने रिस्पॉन्ड करना होता है एंड सैम्पल्स वगैरह जो भी तैयार होते हैं, तो वही सब लगा हुआ था दिन रात। आजकल यही चलता रहता है। और यार दाढ़ी बहुत बढ़ गई, अब ट्रिमिंग करनी पड़ेगी कल एंड हेयर कट भी कराना है, थोड़े बड़े हो गए बाल। एंड इस कमिंग वीक मंडे में हमने एक कपल्स किटी में जाना है, हमने कपल्स किटी ज्वाइन करी हुई है तो मंडे को वो किटी भी है। एंड इस बार उसका थीम एथनिक वेयर है, तो इस बार फर्स्ट टाइम आप मेरे को शायद, आप हो सकता है मैंने कभी ब्लॉग पे डाला ना हो, लेकिन आप फर्स्ट टाइम मेरे को कुर्ता पजामे में देखोगे। एथनिक वेयर है तो मैं सोच रहा हूँ कुर्ता पजामा विद नेहरू जैकेट पहन लूँ, तो मंडे को वही लुक देखने को मिलेगा आपका। हो सकता है इस ब्लॉग में आए या इससे नेक्स्ट ब्लॉग में आपको पता लग ही जाएगा आगे। एंड बस अब 12 बजने वाले हैं एंड देविका से भी बात करके बस चुका हूँ। अब मैं भी सो जाऊँगा बिकॉज आजकल थोड़ा जल्दी जाना पड़ रहा है फैक्ट्री एंड इसलिए थोड़ा जल्दी उठूँगा। एंड बाकी का ब्लॉग मैं सुबह कंटिन्यू करता हूँ, तो आपसे सुबह मिलते हैं। सो गुड मॉर्निंग गाइस, और जस्ट अभी थोड़ी देर पहले उठा हूँ और अभी ऑफिस के लिए रेडी हुआ हूँ। अभी पेन ही रख रहा था इसलिए हाथ में पेन है, और थोड़ा लेट हो गया, 10 बज गया अब जाने में। और अब नीचे जाके ब्रेकफास्ट करूँगा फिर ऑफिस के लिए निकलूँगा। और बाकी आज यार थोड़ी क्रेटा में भी दिक्कत आ रही है, पता नहीं। अभी मैंने सर्विस के लिए दी थी, 50,000 किलोमीटर्स हो गए 2 साल में, तो 50,000 वाली सर्विस पे दी थी, बट थोड़ी थोड़ी इश्यूज आ रहे हैं जो मैंने ठीक करने को बोले थे, बट अभी वो सही हो नहीं पाए एग्जैक्टली। थोड़ा बहुत क्रैकलिंग नॉइज है एकदम फ्रंट डैशबोर्ड के आसपास, और एयर प्यूरीफायर एक बार मैंने पीछे रिप्लेस कराया था, थोड़ा इशू आ रहा था। तो जब से रिप्लेस कराया थर्ड या सेकेंड सर्विस के बाद से, तो उसमें थोड़ा सा जैसे झटकों वगैरह में थोड़ी थोड़ी टक टक की आवाज़ आती है, तो वो इशू अभी तक सॉल्व नहीं हो पाया। मैंने इतनी बार कंप्लेंट्स करी हैं
तो अभी मैं सोच रहा हूँ आजकल मैं दोबारा जाऊँ एक बार सर्विस सेंटर पे, क्योंकि अभी वो इशू रिजॉल्व नहीं हुआ है। एंड बाकी बीच बीच में थोड़ा बहुत मतलब वैसे अगर इंजन वाइज और वैसे वाइज देखा जाए तो कोई दिक्कत नहीं आ रही, बट ये छोटे छोटे जो इश्यूज होते हैं ना डेली वाले, वो ज़्यादा दिक्कत करते हैं। जैसे क्रैकलिंग नॉइस, थोड़ा सा भी झटका हो है चलने में, चक चक की आवाज़ आती है, वो बहुत इरिटेटिंग हो जाता है। इसलिए लगता है कि यार अब मतलब इतनी छोटी सी चीज़ नहीं ठीक कर पा रहे तो बड़ी चीज़ तो क्या ही ठीक करेंगे, तो इसलिए मेरे को ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। तो देखता हूँ आगे अगर टाइम मिला, वैसे तो पास में ही है हुंडई का सर्विस सेंटर, तो वापसी में अगर टाइम मिलेगा तो देखूंगा अगर विजिट कर पाऊँ, नहीं तो आने वाले संडे में दोबारा जाऊंगा एंड एकदम चैन से अपने सामने, जब तक रिजॉल्व नहीं होगा मैंने कहा रख लो चाहे कुछ भी हो जाए, इस बार मेरे को सही चाहिए। बिकॉज सेकंड सर्विस से मैं कंप्लेंट कर रहा हूँ सेम चीज़ की, अभी तक रिजॉल्व नहीं कर पाए हैं ये लोग, तो अब दोबारा जाऊंगा इस बार। और अभी बस जा रहा हूँ ब्रेकफास्ट करने। कल मैंने ये बैटरी जो मैंने पैक किया था ये भी चार्जिंग पे लगा दिया था, बिकॉज अब कोशिश तो यही है अब जल्दी जल्दी व्लॉग्स बनाने की। Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if will ever figure out where the road goes. तो फिलहाल पेट्रोल भी भरवा लिया। एक तो पेट्रोल बड़ी जल्दी जल्दी खत्म हो जाता है यार, डीजल की गाड़ी में इतना सोचना नहीं पड़ता, बट पेट्रोल में पता नहीं क्यों माइंडसेट बना हुआ, ऑल्दो पेट्रोल और डीजल में इतना डिफरेंस नहीं रहा, एक माइंडसेट बना हुआ है ना, तो वो पेट्रोल की गाड़ी ज़्यादा खलती है एंड चल भी उतनी रही है जितनी डस्टर चलती थी। एक साल में 25,000 का एवरेज आ रहा है किलोमीटर्स का, तो इतनी ही चली है। बिकॉज जस्ट अभी 2-3 दिन पहले इसके पूरे 2 साल पूरे हुए थे एंड पूरे 50,000 किलोमीटर्स चली थी एंड फ्री मैंने सर्विस कराई थी। अभी भी 50,213 किलोमीटर्स चली हुई है, तो जस्ट अभी मैंने इसकी सर्विस कराई। तो मैं वही बात कर रहा था, जो दिक्कतें आ रही हैं अभी मेरे को, अभी इधर सामने की तरफ से कुछ क्रैकलिंग टाइप की नॉइज़ आ रही है, जैसे कुछ मतलब अजीब सा, जैसे अंदर कुछ है, या कच कच की आवाज़ आती है, जैसे ये वाली ऐसे वाली नॉइज़ जो आती है टकराने से। तो इन्होंने पता नहीं फोम लगा दिया अंदर जुगाड़बाजी करके, हर सेकंड थर्ड सर्विस के बाद से हर बार यही कर रहे हैं, बट ये ठीक नहीं हो पाई अभी तक। उसके बाद इधर एक ये जो एयर प्यूरीफायर है ये वाला, तो इधर भी दिक्कत आ रही है, पता नहीं जैसे झटके वगैरह आते हैं तो कट कट जैसे कुछ अंदर तार लटक रही हो, तो वो लूज़ रह गया है, कनेक्शन है क्या है, एक तो खोलना बहुत दिक्कत है, तो आधे टेक्नीशियंस को तो आता ही नहीं खोलना। तो मैं सेकंड थर्ड सर्विस से कंप्लेंट कर रहा हूँ, बट अभी तक ये भी रिजॉल्व नहीं हो पाया है। तो अब देखता हूँ, अगर आज टाइम मिला तो जाऊँगा। तो अभी मैं बात कर ही रहा था क्रैकलिंग नॉइज़ की, अब देखो धीरे धीरे आने लग गई है, शायद कैमरा में ना आ पाए, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, सुनवाता हूँ। अब देखो ये आगे सामने की तरफ से जैसे कच कच की आवाज़ आ रही है, पता नहीं कैमरा में आ पा रही है नहीं आ पा रही, जैसे थोड़ा बहुत झटके में आती है, तो एक क्रैकलिंग सी अजीब सी आवाज़ आती है। बाकी अभी तो ऑफिस जा रहा हूँ फिलहाल, तो पहले थोड़ा बहुत काम निपटाते हैं, देखता हूँ फिर आज टाइम मिलता है या नहीं। अगर नहीं मिलेगा तो फिर इस संडे को दिखाऊंगा। Even if the sky is falling down, फिलहाल मैं आ गया ऑफिस से एंड आज तो नहीं जा पाया मैं हुंडई के सर्विस सेंटर, बिकॉज बिल्कुल टाइम नहीं मिला। तो मैं सोच रहा हूँ संडे को चला जाऊँ, संडे पूरा दिन खाली होगा तो मॉर्निंग में जल्दी पहुँच के वहाँ पे दिखा लूँगा। बिकॉज थोड़े देर का काम है, मुझे लगता नहीं आधे एक घंटे में उनको समझ आएगा, बिकॉज खोलना डैशबोर्ड वगैरह और वो एयर प्यूरीफायर निकालना बहुत दिक्कत होगी। तो संडे में जाऊँगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा, बिकॉज लास्ट टाइम मैंने जब सेकंड सर्विस के बाद जो चेंज कराया था तो यही दिक्कत आई थी, तो उन्होंने बोला था एक बार आप संडे ले आना, बट संडे में भी उनसे हुई नहीं थी, दोबारा इशू वापस आ गया क्योंकि, तो इस बार दोबारा जाऊँगा एक बार संडे को। और फिलहाल तो अभी मैं आ गया हूँ और अभी दाढ़ी भी बहुत बढ़ गई है एंड बाल भी शायद लग रहे हैं बढ़ गए यार। अब मंडे को किटी में भी जाना है, तो सोच रहा हूँ हेयर कट करा लूँ अभी जाके, और अभी बस चाय पीता हूँ नीचे जाके थोड़ा फ्रेश वगैरह होके, एंड फिर उसके बाद थोड़े बहुत काम है मार्केट में, तो वो निपटाते हुए फिर आऊँगा वापस। jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. मैं हेयर स्टाइल
स्टाइल का यही रहेगा, दोनों तरफ से, जैसे ये और ये। नहीं कलर नहीं, नेचुरल है। And I really wanna know if I सो फाइनली मैंने हेयर कट भी करा लिया। अभी तो थोड़े बड़े ही लग रहे हैं यार, एकदम वॉश के बाद ज़्यादा पता लगते हैं, बिकॉज हेयर ड्रायर से एकदम खड़े हो जाते हैं। एंड ये वापस से मैंने एक्यूप्रेशर वाली जो मैंने बताया था सर्वाइकल पेन के लिए, तो वापस में आते हुए ये मैग्नेट्स लगवा ली थी। अभी जस्ट डिनर किया है एंड बाकी बस अब कपड़े चेंज करता हूँ। तो फिलहाल मैंने चेंज भी कर लिया है और मैं सोच रहा हूँ लैपटॉप मैंने खोल ही लिया और मैं सोच रहा हूँ ब्लॉग भी एडिटिंग में लगा देता हूँ। फिर वही होता है, एडिटिंग के चक्कर में ब्लॉग अपलोड करना रह जाता है। शूट तो कर लेता हूँ बट एडिटिंग में टाइम लगता है। मैंने ये USB स्टिक और मेमोरी कार्ड भी कैमरे वाला लगा दिया है। कॉपी कर लेते हैं पहले, फाइल्स तो कॉपी पे लगा ही देता हूँ। 14 मिनट दिखा रहा है तो शायद 10 मिनट्स में हो जाना चाहिए। थोड़ा बहुत टीवी देख लेते हैं पहले एंड जब तक ये फाइल्स कॉपी हो रही है एंड इसके बाद फिर एडिट करूँगा। एंड अगर पॉसिबल होगा आज ही एडिट हो गया तो आज अपलोड भी कर दूंगा, कल के शेड्यूल करके। देख रहा भाई की मेहनत एकदम मतलब लगा पड़ा है भाई एकदम ब्लॉग बनाने में। एंड क्या पता एक वीक में 2 ब्लॉग्स भी आ जाएं, यू नेवर नो। एंड बाकी आप लोग कमेंट करके बताओ अगर आप चाहते हो मैं एक वीक में 2 ब्लॉग डालूं तो प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो। एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना प्लीज़, एंड बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना उसके लिए। तो फिलहाल तो थोड़ा बहुत टीवी देखता हूँ एंड इसका वेट करता हूँ, जब ये खत्म हो जाएगा तो एडिटिंग करूँगा। इसी के साथ करना चाहूँगा आज का ब्लॉग। एंड आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। इफ यस तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। एंड प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल, बिकॉज मैं देख रहा हूँ काफ़ी लोग वीडियोस तो देख रहे हैं एंड पसंद भी कर रहे हैं बट सब्सक्राइब बहुत लोगों ने नहीं कर रखा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल एज वेल एंड प्रेस द बेल नोटिफिकेशन ऑन। एंड आई विल सी यू गाइस इन द नेक्स्ट ब्लॉग। थैंक यू फॉर वॉचिंग। never figure out where the road goes.